हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल सरकारी जॉब ज्ञान पे। आज की इस वीडियो में बात करेंगे एसएससी सीजीएल 2018 को लेकर क्या इंपॉर्टेंट अपडेट निकल कर आ रही है। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें, ताकि जो इन्फॉर्मेशन हम आपके लिए यहाँ पे लेके आए वो आपको पूरी तरह से मिल सके। और दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि आपको यहाँ पे एसएससी सीजीएल के साथ साथ अन्य गवर्नमेंट एग्जाम की लेटेस्ट अपडेट प्रोवाइड करवाते हैं हम। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि दोस्तों आप सबको पता है, जो आपके एग्ज़ाम है एसएससी सीजीएल 2018 के 4 जून से स्टार्ट होने वाले हैं। तो जो सबसे पहले है ईस्टर्न रीजन और केकेआर रीजन ने जो है अपना एडमिट कार्ड के लिए वेब लिंक अवेलेबल करवा दिया है। अगर आप इन रीजन से बिलोंग करते हो तो आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो, और बाकी रीजन्स का भी जल्दी से एडमिट कार्ड का लिंक है जो जारी कर दिया जाएगा। जैसे ही लिंक आता है हम आपको यहाँ पे सबसे पहले प्रोवाइड करवा देंगे लिंक। तो दोस्तों वीडियो को जरूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आपको यहाँ से एसएससी सीजीएल के साथ साथ अन्य गवर्नमेंट एग्जाम की पल पल की अपडेट मिल सके। जैसे अन्य रीजन के लिंक जो अवेलेबल हो जाएंगे हम आपको यहाँ से प्रोवाइड करवा देंगे कमेंट बॉक्स में या डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहाँ से लिंक डायरेक्ट अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। आपके एग्जाम से 7 दिन पहले जो है आपका एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। तो दोस्तों यही कुछ खास बात निकल कर आ रही है एसएससी सीजीएल 2018 को लेकर। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे, हमारा चैनल लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।